योगा टेक के और वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशंस पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। आप सोच रहे होंगे ये किस टाइप की साउंड मैं आज निकाल रही हूँ। क्या ये एरोप्लेन के पास होने की आवाज़ है या किसी ट्रैक्टर के चलने की आवाज़ है? बट असल में ये स्नोरिंग है, यानी कि खर्राटे लेना, जो कि एक काफ़ी सिवियर सिम्टम है एंड यूजुअली एल्डरली लोगों को ये ज़्यादा महसूस होता है। एंड नॉट जस्ट एल्डरली बल्कि प्रेग्नेंट विमेन इसको काफ़ी टाइम महसूस करती हैं एंड ओबीस लोगों को भी ये काफ़ी प्रॉब्लम रहती है। तो आपकी जब स्नोरिंग होती है तो आपकी जो स्लीप होती है उसकी क्वालिटी बहुत कम हो जाती है, आपकी स्लीप बहुत ही फ्रैक्चर्ड होती है, आप बार बार उठते हैं एंड उससे आपका नेक्स्ट डे काम में कंसंट्रेशन कम होता है, प्रोडक्टिविटी कम होती है एंड स्लीप कम होने की वजह से यू आर टायर्ड, यू फील फैटीग। स्नोरिंग में एक्चुअली आपका जो एयरवेज है वो पार्शियली ब्लॉक हो जाता है, तो उससे माउथ में आपके जो टिश्यूज़ हैं उसमें एक सेंस ऑफ वाइब्रेशन होता है और वो वाइब्रेट जब करते हैं तो स्नोरिंग की इस तरह से साउंड क्रिएट होती है। तो योगा की हेल्प से, योगा की प्रैक्टिस, नॉट जस्ट आसना बट जब हम उसमें ब्रीदिंग को साथ में लेकर आते हैं तो ब्रीदिंग और आसना के कॉम्बिनेशन से हम स्नोरिंग की प्रॉब्लम को नेचुरली काफ़ी हद तक कम कर सकते हैं। तो आज हम देखेंगे एक ऐसा प्राणायाम यानी कि ब्रीदिंग टेक्निक जिससे कि हम स्नोरिंग को काफ़ी कंट्रोल कर सकते हैं। अब हम करेंगे भ्रमरी प्राणायाम यानी कि बजिंग बी ब्रीदिंग टेक्निक। ये करने के लिए आप सबसे पहले किसी भी सुखासना में फ्लोर पर बैठ जाएं इस तरह से, और उसके बाद आपको अपने दोनों हाथों की इंडेक्स फिंगर को इस तरह से अपने ईयर्स में लेकर आना है और आपके ईयर और चीक्स के बीच में एक कार्टिलेज होता है जो कि बीच में सिचुएटेड होता है। आपको यहाँ पर अपने ईयर्स को इस तरह से प्रेस करना है एंड प्लीज़ रिमेंबर कि आपको फिंगर्स अपनी ईयर्स के अंदर नहीं लेके जानी है बल्कि इस कार्टिलेज को प्रेस करना है। तो सबसे पहले आप एक गहरा लंबा इनहेल लेंगे, उसके बाद आप एक्सहेल करते समय अपने ईयर के इस कार्टिलेज को प्रेस करेंगे एंड एक्सहेल आउट करेंगे और एक्सहेल करते करते आप इसमें इस तरह का मोशन करेंगे इन आउट, जिससे कि आपकी जो साउंड क्रिएट होगी, जो ध्वनि आएगी वो बजिंग बी के जैसी सुनाई देती है। तो दैट्स व्हाई इट्स कॉल्ड भ्रमरी प्राणायाम। तो हम स्टार्ट करते हैं। एक इनहेल करें, आप चाहें तो अपनी आईज क्लोज कर सकते हैं, अपनी फिंगर्स को इस तरह से कार्टिलेज पे प्रेस करें एंड ब्रेथ को रिटेन करें 2-3 सेकेंड्स के लिए। एक्सहेल के साथ इस तरह से मोशन स्टार्ट करें। एंड जेंटली ओपन योर आइज। तो ये था भ्रमरी प्राणायाम और मैं सजेस्ट करूँगी कि जिसको भी स्नोरिंग की प्रॉब्लम है वो इसको एवरी डे प्रैक्टिस करें, क्योंकि स्नोरिंग से सिर्फ आपकी लाइफ इफेक्ट नहीं होती है बल्कि आपके साथ जो सो रहा है, आपके बच्चे, आपकी फैमिली, आपके स्पाउस, उन लोगों की भी डिस्टर्ब स्लीप रहती है एंड उससे आपका पूरा बिहेवियर पैटर्न चेंज हो जाता है। आप इरिटेटेड रहते हैं, आपको एंगर जल्दी आता है, आप स्ट्रेस्ड रहते हैं। सो आई सजेस्ट कि आप भ्रमरी को एवरीडे प्रैक्टिस करें एंड कीप स्प्रेडिंग द लव। और योगा तक को लाइक करें, शेयर करें एंड यूट्यूब पे सब्सक्राइब करना ना भूलें। बाय बाय।